नमस्कार दर्शक मित्रों, दमन न्यूज में आपका स्वागत है। खबरों की शुरुआत करने से पहले आइए एक नजर डालते हैं आज की सुर्खियों पर। वापी नगर पालिका के अध्यक्ष के रूप में पंकज पटेल, देवलबेन देसाई को उपाध्यक्ष, मनोज पटेल को कार्यकारी अध्यक्ष नियुक्त किया गया। सिलवासा की एक सोसाइटी के फ्लैट से सोने के आभूषण और नकदी चोरी कर एक तस्कर हुआ फरार। सीसीटीवी कैमरे में एक शख्स कैद हुआ, जिसके चलते पुलिस जांच कर रही है। पारडी हाईवे पर आयसर कंटेनर में ₹3 लाख की शराब ले जाते एक शख्स को पुलिस ने दबोचा, तो वहीं कुल 8 लाख का सामान जब्त। सिलवासा से 4,392 बोतल शराब भरवाने वाली महिला सहित 2 वांटेड। आइए अब देखते हैं खबरें विस्तार से। वापी नगर पालिका के अध्यक्ष के रूप में पंकज पटेल, देवलबेन देसाई को उपाध्यक्ष और मनोज पटेल को कार्यकारी अध्यक्ष नियुक्त किया गया। वापी नगर पालिका के प्रमुख और उप प्रमुख सहित नई बॉडी का चुनाव हुआ था। प्रांत अधिकारी की अध्यक्षता में वापी पालिका के चुने हुए सदस्यों की सामान्य सभा हुई थी, जिसमें सर्वसम्मति से नए प्रमुख के रूप में भाजपा के पंकज पटेल और उप प्रमुख के रूप में देवलबेन देसाई और कार्यकारी अध्यक्ष के रूप में मनोज पटेल की निर्विरोध चुनाव किया गया। महत्वपूर्ण है कि वापी नगर पालिका पर भाजपा का शासन है। नगर पालिका के कुल 11 वार्डों के कुल 44 सदस्यों में से 37 सदस्य भाजपा के हैं, जबकि 7 कांग्रेस के सदस्य हैं। इस प्रकार नगर पालिका पर भाजपा की प्रचंड बहुमत है। महत्वपूर्ण है कि वापी नगर पालिका को अब महानगर पालिका का दर्जा मिल गया है। जल्द ही महानगर पालिका की रचना की तैयारियां शुरू हो जाएंगी, इसलिए नगर पालिका के रूप में इस अंतिम कार्यकाल में नई टीम शहर के विकास को और अधिक गति देगी, ऐसा आश्वासन दिया गया। कांग्रेचुलेशन चलो ले खूब अभिनंदन। आवजो आवी जा बदा सिद्ध धारा भरती धारा भरती भवलेश भाई ये तो भाई सुरवीर भाई ये आपरा कोई ना आवियो काम वाला कोई अबे आयो दुकान भारतीय जनता पार्टी है। મારા પર વિશ્વાસ મૂકીને જે કામગીરી મને સોંપી છે, મને જે પદ સોંપ્યું છે એ હું વ્યવસ્થિત રીતે નિભાવી શકીશ અને પૂરેપૂરી કોશિશ કરીશ। અને જે અધૂરા કામો છે, કામ તો વિકાસના કામો ઘણા થઈ રહ્યા છે। 2.5 વર્ષની ટર્મ પૂરી થઈ, આપણે ભારતીય જનતા પાર્ટીના નેજા નેઠળ મેન્ડેટ આપવામાં આવ્યો, એમાં પ્રમુખ તરીકે પંકજભાઈ પટેલ, ઉપપ્રમુખ તરીકે દેવલબેન દેસાઈ, કારોબારી ચેરમેન તરીકે મનોજભાઈ પટેલ, શાસક પક્ષના નેતા ધર્મેશભાઈ પટેલ અને દંડક તરીકે મંગેશભાઈ પટેલને ભારતીય જનતા પાર્ટી દ્વારા મેન્ડેટ આપીને બિનહરીફ જાહેર કરવામાં આવેલા છે। અને સામાન્ય સભામાં બધા જ સભ્યો જે આવેલા એમને તારીવથી વધાવીને અને બિનહરીફ તરીકે જાહેર કરવામાં આવેલા છે। નગરપાલિકા તરીકે આ છેલ્લી ટર્મ હશે, આગામી સમયમાં મહાનગરપાલિકા બનવાની શું પ્લાનિંગ છે અને આ વખતે છેલ્લી આ બોડી છે, કઈ રીતે તૈયારી કરશે? આમ જોવા જાય તો 2.5 વર્ષની બોડી પૂરી થઈ ગઈ અને બીજી 2.5 વર્ષની ટર્મ છે। મહાનગરપાલિકા બનશે ત્યારે જ્યારે જાહેરનામું પડશે ત્યાં સુધીની આ ટર્મ છે। અને આપણે જાણીએ છીએ કે જે રીતે 2.5 વર્ષમાં કામ થઈ રહ્યા છે, આપણા માનનીય કેબિનેટ મંત્રી કનુભાઈ દેસાઈના નેજા હેઠળ જે રીતે વિકાસના કાર્યો અત્યારે ચાલુ છે, એ રીતે 2.5 વર્ષના જે બધા આગળના જે શાસક હતા અમારા કશ્મીરાબેન, અભયભાઈ, મિતેશભાઈ, એ બધાએ સારું કામ કરેલું છે। અને કામ અત્યારે ચાલુ છે એ કામ પૂરજોશમાં ચાલુ રહેશે અને જલ્દી પૂરું કરવા માટેની આ ટીમ તૈયાર છે। અને જે નવા વિકાસના કામો જે નવા આવશે એ બધા ટીમ જ્યાં સુધી મહાનગરપાલિકા જાહેર નહીં થાય ત્યાં સુધી આ ટીમ રહેશે। નગરપાલિકાના બાકી રહેલા કામો અમે ઝડપથી પૂરા કરીશું અને મારી આખી નગરપાલિકા ટીમનો અમને સાથ સહકાર મળે એવી અમે આશા રાખીએ છીએ અને સતીશભાઈના નેતૃત્વમાં
અમને સકાસમ મળે છે એ બદલ આના સમયમાં ચોમાસું આવી રહ્યું છે ત્યારે વાપીના જે પાણી ભરાવાની સમસ્યા છે કે રીતે જ્યાં પાણી ભરાતા છે ત્યાં અમે જગ્યા સ્થળ ઉપર જઈને નિરાકરણ કરીને જેનું કામ છે એ અમે પૂરું કરી દઈશું ખાસ કરીને જે બ્રિજની જે છે એના કારણે વૈકલ્પિક રસ્તો પણ સારો બનવો જોઈએ શું કહેવા એ સ્થળ પણ જઈને અમે નિરાકરણ કરીને અમે એને પૂરી કરીશું કોઈને કોઈ તકલીફ નહીં આવે એ અમે કામ પૂરી કરીશું સિલવાસા કી એક સોસાયટી કે ફ્લેટ સે સોને કે આભૂષણ ઓર નકલી ચોરી કર એક તસ્કર હુઆ ફરાર સિલવાસા કે આમલી કી કૃષ્ણા હાઇટ્સ सोसाइटी के पांचवें माले पर स्थित फ्लैट नंबर 507 में दिन दहाड़े चोरों ने फ्लैट का ताला तोड़कर अंदर घुसे और अलमारी का लॉकर तोड़कर सोने के गहने और नकदी चुराकर फरार हो गए थे। मकान मालिक के अनुसार वे पति पत्नी सुबह से ही काम पर निकल जाते हैं। पड़ोसियों ने घर का दरवाजा खुला देखकर शंका होने पर उन्हें फोन किया था। उसके बाद वे घर आए और देखा तो कमरे के अंदर की अलमारी का लॉकर तोड़कर सोने के गहने और नकद रुपए लेकर चोर फरार हो गए थे। घटना की जानकारी मिलते ही सिलवासा पुलिस की टीम घटनास्थल पर पहुंची और आगे की जांच शुरू की। एक संदिग्ध व्यक्ति सीसीटीवी कैमरे में नजर आया था, जिसके खिलाफ कार्रवाई शुरू की गई है। हाईवे पर आइसर कंटेनर में रुपए 3 लाख की शराब ले जाते एक शख्स को पुलिस ने धर दबोचा। पारडी मेहता हॉस्पिटल के सामने हाईवे पर एक आइसर टेम्पो कंटेनर में भारी मात्रा में शराब का जखीरा सिलवासा से नवसारी की ओर ले जाते हुए पुलिस ने एक व्यक्ति को पकड़ा। वलसाड एलसीबी की टीम पेट्रोलिंग पर थी, उसी दौरान मिली सूचना के आधार पर पारडी नेशनल हाईवे नंबर 48 पर मुंबई से अहमदाबाद की ओर जाते हुए ट्रैक पर निगरानी स्थापित की गई। उसी दौरान आइसर टेम्पो कंटेनर के आते ही पुलिस ने उसे रोका। जांच में शराब के 112 बॉक्स में 4,392 बोतलें मिली, जिनकी कीमत 3.4 लाख रुपए थी। पुलिस ने कंटेनर चालक मोहम्मद दाऊद मोहम्मद जावेद शाह निवासी यूपी को पकड़ा और इस शराब के जखीरे के बारे में पूछताछ करते समय जखीरा भरने वाली एक अज्ञात महिला और पंकज जितेंद्र यादव निवासी यूपी को पुलिस ने वांछित घोषित किया और शराब के जखीरे कंटेनर मोबाइल सहित कुल 8.9 लाख रुपए का मुद्दा माल जब्त कर पारडी पुलिस स्टेशन में प्रोहिबिशन एक्ट के तहत मामला दर्ज कर आगे की जांच शुरू की गई है। धर्मपुर के आसुरा झापा के पास रहने वाले दिनेश भाई ईश्वर भाई मोदी, जो दाहिने पैर से दिव्यांग हैं, पिछले 35 वर्षों से पोस्ट ऑफिस में एजेंट के रूप में सेवा दे रहे हैं। दिनेश भाई का नया घर बन रहा है। 3 जून को उन्होंने निर्माण के लिए खरीदे गए स्टील का बिल और ठेकेदार को पैसे देने थे, इसलिए धर्मपुर के प्रभु फलिया में स्थित
बैंक ऑफ बड़ोड़ा में चेक से दिनेश भाई ने 1.50 लाख रुपए निकाले थे। बैंक ऑफ बड़ोड़ा के कैशियर ने 500 की नोटों के 3 बंडल दिए थे। दिनेश भाई ने 2 बंडल अपनी पैंट की दाहिनी जेब में रखे थे और 1 बंडल पैंट की बाईं जेब में रखा था। दिनेश भाई मोदी बैंक ऑफ बड़ोड़ा से बाहर आ रहे थे, तब बैंक में खाता धारकों की भीड़ का फायदा उठाकर एक अज्ञात व्यक्ति ने दिनेश भाई की पैंट की बाईं जेब से 500 की नोटों का बंडल चुरा लिया। दिनेश भाई ने बैंक से बाहर आकर जब अपनी पैंट की जेब चेक की तो बाईं जेब में रखा 500 का बंडल नहीं मिला, इसलिए उन्होंने तुरंत बैंक में जाकर चेकिंग की, लेकिन 500 की नोटों का बंडल खोया हुआ नहीं मिला। तब इस घटना के बारे में बैंक के मैनेजर को जानकारी दी गई। धर्मपुर पुलिस को भी घटना की जानकारी दी गई। धर्मपुर पुलिस ने तुरंत बैंक के सीसीटीवी फुटेज प्राप्त करके जांच की और कैश काउंटर के पास दिनेश भाई की नजर बचाकर एक युवक ने हाथ साफ कर दिनेश भाई की पैंट की जेब से 500 की नोटों का बंडल चुरा लिया था, ऐसा दृश्य देखा गया। बैंक के सीसीटीवी फुटेज जांच करते हुए और खबरदारों की मदद से दोनों आरोपियों को जमालिया पेट्रोल पंप के पास स्थित खुले मैदान में पकड़ा गया। 21 वर्षीय रामपति मुकेश गुर्जर और उसके बड़े भाई 25 वर्षीय राजा मुकेश गुर्जर से प्राथमिक पूछताछ करते हुए बैंक ऑफ बड़ोड़ा में दिव्यांग व्यक्ति की पैंट की जेब से 500 के बंडल की चोरी करने की बात कबूल की गई। तब धर्मपुर पुलिस ने दोनों आरोपियों को गिरफ्तार कर आगे की जांच शुरू की है। पारडी एजुकेशन सोसाइटी द्वारा संचालित निर्मलाबेन किशोरभाई देसाई साइंस एंड कॉमर्स कॉलेज किला पारडी का 5वां वार्षिक उत्सव आयोजित किया गया, जिसमें मुख्य अतिथि के रूप में वापी स्थित लुमेंस स्कूल की ट्रस्टी गौतमी बेन देसाई उपस्थित रहे। सोसाइटी के प्रमुख हेमंत देसाई, ट्रस्टी रमेश भाई शाह, रश्मि बेन शाह, कैंपस डायरेक्टर डॉ दीपेश शाह, पारडी कॉलेज के आचार्य डॉ गंगाबेन पटेल आदि उपस्थित रहे। इस दिन एकेडमिक अवार्ड्स, स्पोर्ट्स अवार्ड्स और कल्चरल अवार्ड्स प्रदान किए गए, जिसमें स्टूडेंट ऑफ द ईयर के रूप में खुशबू मांडविया विजेता बनी, आइकॉनिक पब्लिक स्पीकर के रूप में शिवांगी चौबे, आइकॉनिक स्पोर्ट्स पर्सन के रूप में धर्मिन पटेल, आइकॉनिक कल्चरल परफॉर्मर के रूप में लक्ष्मी राव, आइकॉनिक एकेडमिक स्कोरर के रूप में जीनल पटेल को घोषित किया गया। इसके अलावा कॉलेज में प्रथम आने वाले छात्रों के माता पिता का शॉल उड़ाकर सम्मान किया गया। कॉलेज के प्रोफेसरों को उनकी विशेष उपलब्धियों के लिए सम्मानित किया गया। समारोह का संचालन मारिया खेती और नकिया कापड़िया ने किया और पूरे कार्यक्रम का संचालन कॉलेज के छात्रों पूजा राजपूत और किंजल पटेल ने किया। अंत में आभार विधि कॉलेज के इंचार्ज प्रिंसिपल डॉ तपन सिंह परमार द्वारा की गई। बेस्ट टू एफआई बीकॉम सेम वन एकेडमिक ईयर 2022-23 में बेस्ट वन एसआई बीकॉम सेम फोर एकेडमिक ईयर 2022-23 माटे प्रथम क्रमे छे शेख साबिरा मोहम्मद मुस्ताक, द्वितीय बेस्ट टू एसआई बीकॉम सेम थ्री एकेडमिक ईयर 2023-24 में નિર્મળાબેન કિશોરભાઈ દેસાઈ સાયન્સ એન્ડ કોમર્સ કોલેજનો આજે વાર્ષિક ઉત્સવ અને ઇનામ વિતરણ સમારંભ યોજાયો છે, જેમાં ગત વર્ષ દરમિયાન જે વિદ્યાર્થીઓએ એકેડેમિકલી પહેલો બીજો ત્રીજો નંબર મેળવ્યો એમને ઇનામો આપવામાં આવ્યા, ત્યારબાદ કલ્ચરલ અને સ્પોર્ટ્સ એક્ટિવિટીમાં જે લોકો વિજેતા બન્યા એમનું ઇનામ આપવામાં આવ્યા, અને આજે ખૂબ ખુશીની વાત એ હતી કે જે વિદ્યાર્થીઓએ કોઈ પણ સેમિસ્ટરમાં પહેલો નંબર લાવ્યા હોય એમના માતા પિતાનું સન્માન આજે સ્ટેજ પરથી થયું છે। માતા પિતા ભાવવિભોર બન્યા, અમે પણ ભાવવિભોર બન્યા, અને એ ખૂબ ખુશીની વાત હતી એક બાળક માટે કે બાળકના કારણે એના મમ્મી પપ્પાને સ્ટેજ પર બોલાવીને સન્માન કરવામાં આવે, આ ખુશીની પળ એનકે દેસાઈ પરિવારે આપી છે। આજે બધા વિદ્યાર્થીઓ સન્માન થયું છે, અમારા મુખ્ય મહેમાન અને અમારા કોલેજના મુખ્ય દાતા એવા કિશોરભાઈ દેસાઈના દીકરી ગૌતમીબેન દેસાઈ ઉપસ્થિત રહ્યા હતા,
कॉलेज बधा ट्रस्टीओ उपस्थित था अने अमारे कैम्पस शाळाना प्रिंसिपल उपस्थित रहा था अने खूब ज मोटी संख्या में माता पिता अने विद्यार्थी आज मजा माणी हती। वलसाड के चढ़वई में चड्डी बनियान पहने हुए चोरों ने एक ही रात दो जगहों पर चोरी की होने की खबर सामने आई है। वलसाड़ के चढ़वई इलाके में एक ही रात में दो जगहों पर चोरी की घटना हुई है। चड्डी बनियान पहने गिरोह ने एक ही रात में दो स्थानों पर चोरी की, जिसमें गैस के गोदाम और साईं बाबा मंदिर शामिल है। तीन से चार चड्डी बनियान पहने चोरों की यह पूरी घटना सीसीटीवी कैमरे में कैद हुई थी। इस पूरे मामले को लेकर वलसाड़ ग्रामीण पुलिस ने शिकायत दर्ज कर आगे की जाँच शुरू की है।
समाचार के अंत में आइए एक नजर डालते हैं आज के मुख्य समाचार पर। वापी नगर पालिका के अध्यक्ष के रूप में पंकज पटेल, देवलबेन देसाई को उपाध्यक्ष, मनोज पटेल को कार्यकारी अध्यक्ष नियुक्त किया गया। सिलवासा की एक सोसाइटी के फ्लैट से सोने के आभूषण और नकदी चोरी कर एक तस्कर हुआ फरार। सीसीटीवी कैमरे में एक शख्स कैद हुआ, जिसके चलते पुलिस जांच कर रही है। पारडी हाईवे पर आइसर कंटेनर में ₹3 लाख की शराब ले जाते एक शख्स को पुलिस ने दबोचा, तो वहीं कुल 8 लाख का सामान जब्त। सिलवासा से 4,392 बोतल शराब भरवाने वाली महिला सहित दो वांटेड। तो ये थी अब तक की खबरें, फिर मिलते हैं और खबरों के साथ। देखते रहिए दबंग न्यूज़। नमस्कार।